हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं गोलू कुमार फिर से नेचर लवर आपके सामने एक वीडियो लेके आया हूँ गांव की। मैंने सोचा जब मैं अपना गांव गया तो आप लोगों को भी दिखाऊं गांव की खूबसूरती क्या होती है। ये देखिए, मैंने मैना का लिया, ये देखिए फूल का लिया। मैंने डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन से बहुत सी सीनरी कैप्चर किया है। आप लोग को दिखाना बहुत ज़रूरी था गांव के, क्योंकि कुछ शहरी लोग जो होते हैं वो गांव कभी विज़िट नहीं कर पाते हैं अपना रूटीन के चलते, डेली कमाई के चलते। तो मैंने सोचा आज तो गांव दिखा ही दूंगा। तो ये देखिए डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन पे मैंने सब कैप्चर किया है। ये देखिए मैना उड़ रही है, कबूतर उड़ रहा है, ये गांव की गली, ये कौवा बैठा हुआ है पेड़ पर। ये डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन से मैंने हर एक जगह जाके मैंने कैप्चर किया है। मैंने बहुत मेहनत की आप लोगों को दिखाने के लिए। अगर आप वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक और एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब। दोस्तों, मैं ऐसे वीडियो और भी लाता रहूँगा। थैंक यू फ्रेंड्स, आई होप आप लोग अच्छे होंगे।